पाछु जाइलो पाछु बनाते रहते डोहरा लगावा जर डोहरा देख तुझ्याकडे खिचवे वागू बटन सही में
थोड़ी काम कर। तो अपनी गाड़ी फाइनली चढ़ चुकी है दोस्तों। और लास्ट में क्या हुआ कि गाड़ी नहीं चढ़ पा रहा था तो इरिटेशन हो रहा था सभी को, तो थोड़ा सा मैं वीडियो बनाने के लिए मना किया, क्योंकि लोगों को इतना ये सब के बारे में पता नहीं है कि वीडियो क्या होता है या फिर यूट्यूब क्या होती है। तो फिर मैं इरिटेशन होते हुए लोगों को देखा तो मना कर दिया, बाद में फिर शूट कर लूँगा करके। तो गाड़ी फाइनली चढ़ चुका है वहाँ से, और लोड का 1 नंबर में ही चढ़ा। वैसे थोड़ा सा कहीं भी नया जगह में गाड़ी चढ़ता है तो फर्स्ट बार में दिक्कत होता है, लेकिन वहाँ मेरे भी समझ में नहीं आया, इतना ज़्यादा कोई चढ़ाई तो है नहीं। लेकिन लो के 2 नंबर में मैं चढ़ा के देखा, लेकिन चढ़ा नहीं, और लो के 1 नंबर में ही गाड़ी फाइनली चढ़ गया है। तो चलिए, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा तो लाइक कर देना, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। चलिए दोस्तों, मिलते हैं इसी किसी नए और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए आपका दिन शुभ रहे। शुक्रिया।